वालेकुम गाइस, बहुत दिनों बाद आज ये व्लॉग बना रहे हैं। जनरेटर स्टार्टिंग पे न्यू जनरेटर है, ये यूज़ में आया था बिकने के लिए। 15 किलो वाट का ही। इसको स्टार्ट करता हूँ। वही पुरानी वीडियो की तरह इसमें एम्पेयर मीटर वगैरह ये लगे हुए हैं। बैटरी का तार लगाओ इसमें। गैस चालू है, गैस चालू है। और इसका इंजन है 5 5K और स्टैम्पफोर्ड की मोटर है। और बैटरी का ताला स्टार्ट करते हैं। सही से लगाओ तार। स्टार्ट हो गया ये। ये इसका पैनल मीटर है। आगे भी दिखाता हूँ इसका। इंजन का साउंड सुनो कितना प्यारा। इसके प्राइस मैं डिस्क्रिप्शन में आपको बता दूंगा। और अभी ऑफ करते हैं इसको, वापसी स्टार्ट करते हैं। ये लाइट जली। एम्पेयर मीटर, लोड मीटर सब काम कर रहे हैं। रेडिएटर वगैरह सब कुछ ऑफिस का नया है। और डिस्क्रिप्शन में इसके प्राइस बता दूंगा मैं आपको। ये देख लें इंजन को, कंडीशन कितनी साफ़ सुथरी है। इंजन अंदर से भी देखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर करें। और न्यू वीडियो तक का इंतज़ार करें। अल्लाह हाफिज़।